हेलो दोस्तों, वेलकम टू अवर चैनल इन अनदर ब्लॉग। तो दोस्तों आज के ब्लॉग में चलिए हम फ्लिपकार्ट से डीजीटेक का गिम्बल परचेज किए हुए थे, तो उसका अनबॉक्सिंग करते हैं। और अनबॉक्सिंग के दौरान दोस्तों हम आपको बताएं कि वो गिम्बल हमको कितना पड़ा था, हमको कितना पे करना पड़ा था। तो दोस्तों चलिए देखते हैं बॉक्स में क्या है। तो दोस्तों ये रहा हमारा गिम्बल, इस बॉक्स के अंदर है। तो इसको चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। तो दोस्तों ये है हमारा गिम्बल का बॉक्स। तो चलिए इसको खोलते हैं। हमने इसको खोला नहीं है आप लोगों के लिए, तो दोस्तों खोलते हैं। और दोस्तों ये है डीजीटेक स्मार्टफोन, ये इसको खोलते हैं हम लोग। इसके अंदर में क्या है देखते हैं। अगर कहीं आप भी गिम्बल खरीदना चाहते हैं तो देखिए, ये इसका प्राइस हमको पड़ा था 499, मतलब 5000। दोस्तों इसका बॉक्स तो काफ़ी बड़ा है, काफ़ी बड़ा पैकिंग करके दिया हुआ है फ्लिपकार्ट वालों ने। देखते हैं, ये है अपना बॉक्स गिम्बल का, काफ़ी अच्छा पैक किया हुआ है। तो इसमें तो दोस्तों देख लीजिए इसका मॉडल क्या है, DSG 005। ओके, और ये 3 एक्सिस गिम्बल स्टेबलाइजर स्मार्टफोन। ये स्मार्टफोन के लिए काफ़ी अच्छा है। हालांकि इसमें में भी कैमरा को देने से थोड़ा सा वाइड हो जाएगा, तो ये स्मार्टफोन के लिए बेस्ट है। दोस्तों चलिए खोलते हैं। तो इसमें मोड फंक्शन है, ऑन ऑफ का बटन में दिखाते हैं खोलने टाइम पे क्या है। और इस जो गिम्बल है इसको आप ऐप के द्वारा भी कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसको ओपन करते हैं। पैक किया हुआ है, बॉक्स दिया हुआ है, और इसमें जीप लगा हुआ है। तो इसको ऐसे खोल सकते हैं और इसको ऐसे बंद कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर कहीं घूमने जाते हैं बाहर में, तो उसके लिए ये दिया हुआ है। हाँ दोस्तों, अगर आप लोग कहीं बाहर घूमने जाते हैं तो इसको कैरी करने के लिए इसको स्ट्रैप दिया हुआ है। तो इसको हम लोग इस तरह लगा सकते हैं, तो इस तरफ लगा सकते हैं, इस तरह लगा सकते हैं। इसको हम लोग इस तरह लगा के कैरी कर सकते हैं अगर कहीं बाहर घूमने जा रहे हैं तो। ठीक है दोस्तों, तो चलिए। अच्छा, ये है इसका ट्राइपॉड। इसमें हम लोग अपना गिम्बल को ट्राइपॉड के रूप में भी यूज कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए गिम्बल को फाइनली ओपन करते हैं। दोस्तों इसको फाइनल पूरा ऐसे ओपन करना है। तो ये हमारा रहा गिम्बल, और इसके अंदर में कुछ इंफॉर्मेशन ब्राउचर दिया हुआ है, मैनुअल है, यूजर मैनुअल है। और इसमें इम्पोर्टेंट कुछ नोटिस दिया हुआ है दोस्तों, कहाँ पे काउंटर वेट का सेट करना है, काउंटर नॉब है। ठीक है दोस्तों, तो फाइनली हम निकालते हैं। अच्छा दोस्तों, हाँ यहाँ पे इसको गिम्बल को चार्ज करने के लिए एक USB केबल दिया हुआ है। ठीक है, इस USB केबल के द्वारा हम लोग अपना गिम्बल को चार्ज कर सकते हैं। और इस गिम्बल काफ़ी देर तक 12 घंटा, एक बार चार्ज करें तो 12 घंटा तक मतलब काम कर सकता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों निकालते हैं हमारा गिम्बल को।
ये रहा हमारा गिम्बल। ठीक है दोस्तों, देखिए ये हमारा रहा गिम्बल। और दोस्तों ये है काउंटर वेट नॉब है, इससे हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं अपना गिम्बल को। तो दोस्तों ये है हमारा मिनी ट्राइपॉड। तो हम लोग इसको दोस्तों यहाँ पे ग्रुप दिया हुआ है और यहाँ पे नट है, तो हम लोग इसको ऐसे लगा सकते हैं, इसको इस तरह लगा सकते हैं, और इसको हम लोग खोल के इसको ट्राइपॉड की तरह यूज भी कर सकते हैं दोस्तों, इसको आराम से। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आगे दिखाते हैं। ये केबल चार्जिंग पॉट है, और इससे हम लोग अपना फ़ोन भी चार्ज कर सकते हैं। अगर कहीं बाहर गए अपना मोबाइल अगर चार्ज कम हो गया है तो इसके द्वारा हम लोग अपना मोबाइल भी चार्ज भी कर सकते हैं दोस्तों। ये जो गिम्बल है इसमें हम लोग अपना स्मार्टफोन को लगा सकते हैं दोस्तों। और ये जो एडजस्टेबल नॉब है इसमें हम लोग इसको ऐसे टाइट करके इसको ऐसे करके अपना स्मार्टफोन निकाल के इसको यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों ये है जॉयस्टिक, जिसके द्वारा हम लोग पोजीशन है इसको इधर उधर मूव कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और ये है हम लोग का पावर ऑन ऑफ बटन है, और ये हमारा बैटरी का इंडिकेटर है दोस्तों। और ये है सिलेक्ट मोड। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे जो स्पीकर दिया हुआ है दोस्तों, देखिए इसमें डबल लिखा हुआ है, हम लोग इधर दिख रहा है। ये और एक मॉडल दोस्तों, ये एक गिम्बल मॉडल, 3 मॉडल है। तो दोस्तों ये रहा हमारा डिजिटेक का गिम्बल दोस्तों, हम इसका यूज़ करते हैं और देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों फाइनली इस बॉक्स के अंदर था क्या, एक USB चार्जर और एक गिम्बल और एक मिनी ट्राइपॉड है दोस्तों। ये रहा हमारा गिम्बल का अनबॉक्सिंग। ठीक है दोस्तों।